बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि नाज़रीन आप देख रहे हैं, ये 3 ब्लेड और 2 ब्लेड टोका, सफ़ेद टोका। तो आप देख सकते हैं इसका कम्बिनेशन ट्रैक्टर के साथ है, वो पिट शॉपर के साथ। तो आप देख सकते हैं ब्यूटीफुल वर्किंग है। इसके साथ साथ इसका जो गरारी सेट देख सकते हैं, बहुत ही जेन्युइन और अला क्वालिटी का है, देख सकते हैं। ट्रैक्टर भी इसके साथ ये शाफट है, मुख्तलिफ तरह की शाफट होती है। ये हैं जी ड्राइवर, आप देख सकते हैं। इट्स लुक्स प्रीटी। खराबी पैदा हो गई है गरारी के अंदर, आप देख सकते हैं। नुकसान होने वाला था, फैल टोके ने देखा और ये था गाला लगाने वाला, देख सकते हैं आप। क्योंकि ये 337-90 टोका है और गाला आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा लगा, देख सकते हैं आप। जितना मर्ज़ी लगा लें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। चेक कर सकते हैं कितना ज़्यादा गाला लगाया हुआ था। अभी आपके सामने अभी स्टार्ट होगा दोबारा, फिर देखेंगे। वो स्टार्ट हो गया जी हाँ। लाला के आपको लाले से भी मुलाकात करवाते हैं।